कैसे हैं आप सब। आज हम आपको दिखाएंगे J7 प्राइम का चार्जिंग सॉकेट कैसे लगाते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ठीक है, सबसे पहले हम चार्ज करके देखेंगे कि चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है। कोई रिस्पांस नहीं आ रहा, कोई चार्ज नहीं हो रहा। आज हम उसको पहले डिस्प्ले को खोल के फिर चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ये हमारी ये सेपरेटर मशीन है। ये हमने चला ली है। ये काफ़ी हीट हो जाती है और आगे काम होता है। हम 2 से 3 मिनट का होल्ड रखेंगे जिससे ये हीट होकर चारों जगह जैसे ग्लू होता है वो चिपक जाए और बाहर निकल जाए। ये देखिए धीरे धीरे बाहर आ रही है डिस्प्ले। ये देखो, ये धीरे धीरे बाहर आ गई है डिस्प्ले। आज हम मशीन को बंद कर देता हूँ और ये देखिए काफ़ी गर्म हो गया है फ़ोन, देखिए। और हम बाहर निकालने के चक्कर में बाहर निकालने के लिए अपन ये पत्ता यूज़ करेंगे जिससे ये डिस्प्ले बाहर आ जाए। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। इसमें एक पत्ता लगा होता है जिससे ये डिस्प्ले कनेक्टेड होती है। इसमें एक पत्ता लगा होता है जिसमें ये डिस्प्ले कनेक्टेड होती है। हम इसको बाहर निकालेंगे। ये हमारी डिस्प्ले बाहर आ गई है। अब इसको डिस्प्ले को रखेंगे साइड में और सबसे पहले इधर सारे नट हैं उसको खोल के खोलेंगे। और हम सबसे पहले सिम ट्रे बाहर निकालेंगे क्योंकि सिम ट्रे निकालना ज़रूरी है, ना तो फ़ोन उसके बिना कुछ खुलेगा ही नहीं। ये हमने सिम ट्रे को अलग कर दिया। अब ओपनर से अपन सेट को खोलेंगे। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। अपन ऊपर से खोलेंगे कोने से जिससे आराम से खुल जाए सेट, कोई दिक्कत नहीं है। ये आराम से एक्चुएट ऐसे बाहर आ जाता है। अब इसके अंदर ये बैटरी है, मस्त प्लान है। और ये अपना चार्जिंग सॉकेट है। अब इसके अंदर एक तो होता है ये सेंसर का पत्ता, उसको हम रिमूव करेंगे हाथों से। और एक होता है बैटरी का पत्ता, उसको भी रिमूव। इसमें 2 नट होते हैं, अंदर की साइड है। हमने खोल लिया इसको। अब इसमें ये वाला चार्जिंग सॉकेट लगा हुआ है। मगर ध्यान देना, इसके अंदर इधर साइड में इधर माइक है छोटा सा। अपन हिट करोगे ना तो माइक भी चले जाएगा, तो अपन ऐसा हिट करेंगे जिससे माइक भी नहीं जाएगा और चार्जिंग सॉकेट भी लग जाएगा। ठीक है, हम आपको बताएंगे कैसे करते हैं। शाबाश! मैं एक साधारण चूतिया होता तो पूछता ये वीडियो क्यों है। सबसे पहले हम लेंगे पेस्ट को हम लगाएंगे चार्जिंग सॉकेट के ऊपर अच्छे से। मस्त प्लान है। जैसे चार्जिंग सॉकेट हमारा आसानी से निकल जाए, जैसे कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारी चार्जिंग सॉकेट पे लग गया पेस्ट। ओके, ये हमारा लग गया पेस्ट। और अब बचा कि चार्जिंग सॉकेट इसमें कौन सा डलेगा। चार्जिंग सॉकेट मैं बताया था आपको, चार्जिंग सॉकेट कौन सा डलेगा। हमारे पास ये आगे चार्जिंग सॉकेट छोटा सा ये लगेगा। सबसे पहले अपन ने चार्जिंग सॉकेट निकाल लिया है। और अब क्या करेंगे, हमारे पास ये क्लिप आती है जिससे ये मार्केट में इजीली हर किसी के मिल जाती है, जिससे आपका माइक सेंसर उड़ेगा नहीं। ये हमने ये करके इधर लगा दिया जिससे आपका माइक उड़ेगा नहीं, एक जगह पे टिका रहेगा।
ये हमने चिमटी ले ली और ये हमने एसएमपी मशीन ले ली। ये हम चारों तरफ से हिट दे रहे हैं जिससे कि निकल जाए चार्जिंग सॉकेट। ये काफ़ी धुआं आ रहा है, आप देख सकते हैं। हम थोड़ा थोड़ा हिलाने की कोशिश करेंगे, अगर हिल रहा है ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा। ये ऑटोमेटिक हमारा चार्जिंग सॉकेट बाहर आ गया। अब हम थोड़ी सी सफाई करेंगे पहले इसकी, फिर हम आगे चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे। हमने सफाई कर ली है और ये हमारा, इसको आयरन बोलते हैं। ये बैटरी कनेक्टर पे, ये चार्जिंग सॉकेट पे जितना भी कचरा है ना, उसको आयरन की मदद से साफ करेंगे जिससे हमारा चार्जिंग सॉकेट आराम से लग जाए। थोड़ा सा रांगा लेंगे, थोड़ा सा रांगा लगाएंगे जिससे कि चार्जिंग सॉकेट पे पैक हो जाए ढंग से साइड से। ये रांगा लग चुका है। अब लगाएंगे हम चार्जिंग सॉकेट जो हमने नया निकाला था। सबसे पहले इसकी पिन थोड़ी अपन नीचे करेंगे जिससे ये लग जाए। ओके, हम ऐसे पकड़ेंगे जिससे आराम से लग जाए। अब हम हीटिंग मशीन को ऐसे पकड़ेंगे जिससे ये चार्जिंग सॉकेट बैठ जाए हमारा, और आपको लगा के बताएंगे। और जैसे कि ये हमारा गर्म हो चुका है, माइक हमारा गर्म नहीं हुआ। अब इस फ़ोन के अंदर लगाएंगे चार्जिंग सॉकेट। फ़ोन बैटरी मदरबोर्ड को अब हम लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि मैंने फिट कर दिया है बरोबर, और ये हमने सारे पत्ते लगा दिए इसके, और उसका नेटवर्क वायर को लगा रहा हूँ मैं अभी। कभी कभी नेटवर्क का ढंग से बैठता नहीं है तो उसको चिमटी से बिठाना पड़ता है। तो इसके जो नट थे वो नट वापस लगा रहा हूँ, जो मैंने नट निकाले थे। ये ऐसा रहते हैं जैसे कि मदरबोर्ड को ऊपर नीचे नहीं करे, सिर्फ एक जगह पे बिठा रखे, जैसे कि हीटिंग वगैरह नहीं होता है ना, इस कारण। ठीक है, ये हमारे नट लग चुके हैं, और हम इसको वापस हड्डी में लगा देते हैं सेट को। जैसे हमने खोला था वैसे हम लगा देते हैं। अब करेंगे हम इसको चेक कैसे हमारा सक्सेस हुआ या नहीं हुआ। ये हमने इसका कॉम्बो, ठीक है, ये हम लगा देते हैं इसके अंदर। हम अब चार्ज करके देखेंगे चार्ज हो रहा है ये नहीं हो रहा। ये देखिए अब चार्ज होने लग गया है, ये चार्जिंग के पॉइंट बताने लग गया है। ये देखिए ये चार्जिंग पॉइंट बताने लग गया है, और ये हमारा चार्जिंग सॉकेट लग चुका है। और जैसे हमने खोला था सेट को,
वैसे ही हम पैक करेंगे। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।